हरे भरे जंगल, जीवन से भरपूर, घने चंदवा पर धूप की किरणें। एक बुद्धिमान तोता फड़फड़ाता है। उसके जीवंत रंग हरे रंग के विपरीत हैं। जंगल तोते को देखता है, उनकी आंखों में सम्मान स्पष्ट है। जंगल में अचानक आग लग जाती है, जिसकी भयानक लपटें लंबी छाया डालती हैं, जिससे डरे हुए जानवर इधर उधर भाग जाते हैं। बढ़ते हुए नरक को देखकर एक तोते ने कार्य करने का फैसला किया। उसकी आंखें दृढ़ संकल्प से चमक रही थीं। वह नदी की ओर उड़ता है, अपनी चोंच भरता है और निर्दयी आग को बुझाने के लिए बहादुरी से लौटता है। चिलचिलाती धूप में तोता अड्डा रहता है। जंगल की खिल्ली उड़ाने के बावजूद पानी ढोता है। तोते के अटूट संकल्प से प्रेरित होकर कुछ जानवर मदद करने लगते हैं। उनके प्रयास पेड़ों से गूंजते हैं। कथन: एकजुट होकर जानवरों ने आग को सफलतापूर्वक बुझा दिया। उनकी सामूहिक शक्ति ने लपटों को शांत कर दिया।